फ्रेंड्स, मैं हूं गायत्री। स्वागत है आपका प्रज्ञा किंडर चैट में। कफ एंड कोल्ड आजकल बहुत ही ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम है बच्चों में। तो कफ एंड कोल्ड हम अपने बच्चों में कैसे क्योर करें, इसी के बारे में हम आज बात करेंगे। तो बहुत सारे ऐसे होम रेमेडीज़ जिससे आपके बच्चों के कफ एंड कोल्ड बहुत ही आसानी से ख़त्म हो सकते हैं। इसके लिए आपको बार बार मेडिकल स्टोर भागने की ज़रूरत नहीं है, बार बार डॉक्टर्स के पास भागने की ज़रूरत नहीं है। ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है जो कि अब हर बच्चों में होता है। कफ एंड कोल्ड को हम प्योरली ठीक नहीं कर सकते कि वो कफ एंड कोल्ड हो ही ना। ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, ये हर बच्चों में हो ही जाता है। तो बार बार डॉक्टर के पास रश करने से अच्छा है फ्रेंड्स कि हमारे किचन में ही इतने सारे होम रेमेडीज़ अवेलेबल हैं कि हम अगर उसको यूज़ करें तो हमारे बेबीज़ का कफ एंड कोल्ड आराम से ठीक हो जाएगा। तो चलिए इसी बारे में वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्प करे या थोड़ा सा भी आपका मदद करे तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन को हिट ज़रूर कीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलता रहे। तो चलिए अपना वीडियो शुरू करते हैं। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। एंड में हमने आपको कुछ इम्पॉर्टेंट टिप्स बताए हैं जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। मेरा बेबी का भी कोल्ड प्रोन बॉडी है, उसको भी बहुत बारी बारी से कफ एंड कोल्ड होता रहता है। पर ट्रस्ट मी फ्रेंड्स, मैं बहुत रेयरली ही अपने बेबी को दवाई देती हूँ। जनरली मैं उसको होम रेमेडीज़ से ही ठीक करती हूँ। जब हम बाहर होते हैं या होम रेमेडीज़ हमारे आसपास अवेलेबल नहीं होती तब रेयरली हम दवाई देते हैं अपने बेबी को, वरना हम होम रेमेडीज से ही अपने बेबी का कफ एंड कोल्ड ठीक करते हैं। तो चलिए कुछ इम्पॉर्टेंट होम रेमेडीज़ डिस्कस करते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर आप इनको हैंडली फॉलो करेंगे तो फॉर श्योर आपके बेबी का कफ एंड कोल्ड में सुधार हो जाएगा। कुछ जो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट रेमेडीज़ हैं वही मैं आपके साथ शेयर करूंगी ताकि आप उनको अगर यूज़ करें तो आपको ज़रूर सेटिस्फेक्शन मिलेगा। और हमें ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको वो हेल्प किया या नहीं। सबसे पहला और सबसे इम्पॉर्टेंट है हॉट मस्टर्ड और गार्लिक ऑयल का मसाज। हॉट ऑयल में गार्लिक डाल के बच्चों को सोने से पहले सुबह और शाम दोनों टाइम बच्चों को चेस्ट में, पैर में, इन सब जगहों पे, पूरे बॉडी में इनफैक्ट अच्छे से मसाज कीजिए, कम से कम 5 से 10 मिनट, और उनको कवर अप करके अच्छे से सुला दीजिए ताकि उनका जो म्यूकस है सब पिघल के पॉटी के थ्रू निकल जाएगा। अगर आपके बेबी को बारी बारी से कफ एंड कोल्ड हो रहा है और उसको ब्रीथ करने में थोड़ा डिफ़िकल्टी होता है तो उसके लिए आप नेसल सलाइन ड्रॉप ज़रूर यूज़ कीजिए। वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है ताकि वो उसके नेसल पैसेज को क्लियर रखेगा और उसको ब्रीथ करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपका बेबी 6 महीने से या साल भर से छोटा है तो उसके लिए आप नैसो क्लियर यूज़ कर सकते हैं। नैसो क्लियर, अगर साल भर से आपका बेबी छोटा है तो उसके लिए आप फ्रीली नैसो क्लियर यूज़ कर सकते हैं। इसको डॉक्टर भी प्रिस्क्राइब करते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। ये सिंपली सॉल्ट वाटर होता है और छोटे बेबीज़ के लिए ये वर्क करता है बहुत अच्छे से। उनका नेसल पैसेज जो है वो खुल जाता है और उनको ब्रीथ करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। पर अगर आपका बेबी 1 ईयर से ज़्यादा है तो हो सकता है नैसो क्लियर उसके लिए काम ना करे, तो उसके लिए थोड़ा सा और इफेक्टिव ये होता है ये ओट्रिविन ड्रॉप्स। इसको भी आप दे सकते हैं अपने बच्चों को, 1 to 2 ड्रॉप्स इन ईच नॉस्ट्रिल अगर आपका बेबी 1 ईयर से ज़्यादा है। अगर आपका बेबी 6 मंथ से छोटा है तो उसके लिए आप कैम्फर और देसी गाय का घी का मिक्सचर बना के उसको आप उसके चेस्ट पे और उसके पूरे बॉडी में थोड़ा थोड़ा लगा के मसाज करके उसको ढक के सुला दीजिए, तो उससे भी उसका म्यूकस पिघल जाएगा। पर अगर आपका बेबी 6 मंथ से बड़ा है तो उसके लिए आप आराम से ये विक्स बेबी रब यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही हैंडी रख सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसको मैं हमेशा अपने बेबी पे यूज़ करती हूँ और ट्रस्ट में इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है और ये सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है बच्चों के लिए। अगर आपका बेबी 6 मंथ से छोटा है तो उसके लिए आप डाइट में कुछ चेंजेस नहीं कर सकते हैं, सिर्फ़ और सिर्फ उसको ब्रेस्ट फीड ही करा सकते हैं। पर अगर आपका बेबी 6 मंथ से ज़्यादा है तो उसके डाइट में भी कुछ चेंजेस करना चाहिए, जिसके बारे में हम अभी डिस्कस करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है अगर कफ एंड कोल्ड हो जाए तो बच्चों के डाइट में थोड़ा चेंजेस करना। डाइट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन कफ एंड कोल्ड। अगर बच्चों को कफ एंड कोल्ड हो जाता है तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि उनको हम गरम गरम चीज़ें खाने को दें
और कुछ कुछ ऐसे इम्पॉर्टेंट चीज़ें खाने को दें जिससे उनका इम्यूनिटी उस समय बूस्टअप होगा और उनकी बॉडी में थोड़ी गर्मी आएगी, जिससे उनका कफ एंड कोल्ड बहुत ही जल्दी क्योर होगा। तो चलिए कुछ इम्पॉर्टेंट डाइट टिप्स डिस्कस करते हैं। अगर आपका बेबी 6 मंथ से ऊपर है तो उसके लिए एक इन्फ्यूज्ड वाटर बनाइए, जिसमें 1 कप ऑफ वाटर, 100 ग्राम्स ऑफ जैगरी एंड 1 टीस्पून ऑफ क्यूमिन सीड और 2 क्रस्ट ब्लैक पेपर को बॉईल करके उसका मिक्सचर तैयार कीजिए और उसको हर 2 से 3 घंटे पे बेबी को पिलाते रहिए। ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है कफ एंड कोल्ड में और बहुत ही गर्मी देता है बॉडी को, जिससे आपके बेबी का कफ एंड कोल्ड बहुत ही जल्दी क्योर हो जाएगा। ये सिर्फ बच्चों के लिए नहीं, आप बड़ों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। बस बड़ों के लिए थोड़ा सा क्वांटिटीज़ को बढ़ा दीजिए। बच्चों को 1 से 2 टेबलस्पून देना है और बड़ों के लिए 5 to 6 टेबलस्पून आप ले सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है कफ एंड कोल्ड में। इसको आप ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको हेल्प किया या नहीं। दूसरी बात ये फ्रेंड्स कि बच्चों के डाइट में जितना हो पाए उनके किसी न किसी फॉर्म में उनके डाइट में आलमंड मिलाइए। आलमंड बहुत ही अच्छा होता है कफ एंड कोल्ड में, वो भी बहुत ज़्यादा गर्मी देता है बॉडी को। और कफ एंड कोल्ड जब हो जाता है बच्चों को तो हमें ज़रूरी है कि बच्चों को गरम गरम चीज़ें खिलाएं, नॉट बाय टेम्परेचर बट ऑल्सो बाय इट्स नेचर। जो नेचर में गरम हो वो कफ एंड कोल्ड में खिलाने से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है। जैसे फॉर एग्जांपल आलमंड और जायफल, ये भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है कफ एंड कोल्ड में। तो इनको किसी ना किसी फॉर्म में आप अपने बेबी को ज़रूर दीजिए। अगर आपका बेबी 1 ईयर से ज़्यादा है तो उसके डाइट में आप हनी ज़रूर इंक्लूड कीजिए। किसी ना किसी फॉर्म में उसको हनी दीजिए। फॉर एग्ज़ाम्पल हनी के साथ थोड़ा सा जिंजर का पेस्ट, हनी के साथ ब्लैक पेपर या सिर्फ हनी और मिल्क। हनी किसी ना किसी फॉर्म में बच्चों के डाइट में ज़रूर इंक्लूड कीजिए, वो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। साथ साथ अपने बच्चों के डाइट में टर्मरिक मिल्क ज़रूर इंक्लूड कीजिए। सुबह शाम या अगर आपका बेबी पीना नहीं चाहता तो सिर्फ शाम को भी आप 1 गिलास उसको टर्मरिक मिल्क दे सकते हैं। टर्मरिक मिल्क बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है फ्रेंड्स। इसको अब फॉरेन कंट्रीज़ में भी यूज़ करने लगे हैं। इसका रिसर्च हुआ था, एक स्टैटिस्टिकली प्रूवन है ये कि टर्मरिक मिल्क में बहुत ही ज़्यादा एंटीबायोटिक पाया जाता है, जिससे कोई भी नॉट ओनली कफ एंड कोल्ड, कोई भी बॉडी के जो प्रॉब्लम होते हैं उनसे फाइट करने में ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। तो कोशिश करें कि आप अपने बच्चों के डाइट में टर्मरिक मिल्क भी इंक्लूड कर पाए। जितना हो पाए बच्चे को हाइड्रेटेड रखिए। अगर आपका बेबी 6 मंथ से छोटा भी है तो उसको बारी बारी से ब्रेस्ट मिल्क फीड कराते रहिए या उसको बारी बारी से फार्मूला मिल्क देते रहिए, ताकि आपका बेबी हमेशा हाइड्रेटेड रहे। पर अगर आपका बेबी 6 मंथ से बड़ा है तब भी आप उसको हमेशा किसी न किसी फॉर्म में हाइड्रेटेड रखिए। उसको कोई ना कोई फॉर्म में लिक्विड चीज़ें देते रहिए। पर ध्यान रहे फ्रेंड्स कि लिक्विडी चीज़ें जो भी आप अपने बेबी को देते हैं वो हमेशा रूम टेम्परेचर से थोड़ा ज़्यादा ही होना चाहिए। इससे बेबी को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है। फ्रेंड्स ये थी कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स जिनको मैं यूज़ करती हूँ और ट्रस्ट मी मुझे इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। मुझे दवाइयाँ भी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती बारी बारी से। मैं इन्हीं होम रेमेडीज़ को फॉलो करके अपने बेबीज़ का कफ एंड कोल्ड क्योर करती हूँ मैक्सिमम टाइम्स। एंड आई एम डैम श्योर कि ये आपको भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करेगा। प्लीज़ हमको कमेंट करके नीचे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये फ़ायदा किया या नहीं, या सबसे ज़्यादा आपके लिए कौन सा होम रेमेडी वर्क किया। कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स डिस्कस करते हैं कफ एंड कोल्ड के लिए जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कुछ इंपॉर्टेंट डूज एंड डोंट्स जिनको हमें कफ एंड कोल्ड के टाइम में बच्चों के साथ ध्यान रखना चाहिए वो ये है फ्रेंड्स कि बहुत बार ऐसा होता है कि कफ एंड कोल्ड बच्चों में बहुत ज़्यादा माइल्ड होता है, पर फिर भी कफ एंड कोल्ड को कभी भी बच्चों में नेगलेक्ट नहीं करना चाहिए। ये बहुत ही क्रॉनिकल डिजीज़ होता है, इसको हमेशा कोशिश करें कि क्योर करें। और अगर होम रेमेडी से आप नहीं हो पा रहा है तो आप फॉर श्योर डॉक्टर का कंसल्ट कीजिए, पर इसको नेगलेक्ट मत कीजिए। कफ एंड कोल्ड अगर बहुत ज़्यादा हैवी हो जाता है तो ये निमोनिया की तरफ भी मोड़ सकता है, तो इसको कभी भी नेगलेक्ट नहीं करना चाहिए। कोई भी होम रेमेडीज़ बच्चों को एज ग्रुप के हिसाब से ही फॉलो करना चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर आपका बेबी 6 मंथ से छोटा है तो कोई भी डाइट प्लान आप उसके लिए प्लान नहीं कर सकते। उसके लिए सिर्फ और सिर्फ ब्रेस्ट फीडिंग ही होता है।
अगर आपका बेबी 6 मंथ से बड़ा है तो ऑब्वियसली आपको उसके डाइट प्लान में भी चेंजेस करना चाहिए। तो अकॉर्डिंग टू योर बेबीज़ एज आपको उसके हिसाब से होम रेमेडीज़ को फॉलो करना चाहिए। अगर आपका बेबी अचानक से बहुत ही ज़्यादा क्रैंकी हो जाए, बहुत ही ज़्यादा रोने लगे, तो प्लीज़ पैनिक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसा होता है कि बड़े लोगों के साथ भी ऐसा होता है कि अगर बच्चा अगर हमें बहुत ज़्यादा कोल्ड हो जाए तो हमको अचानक से बहुत ही अनईज़ी फील होने लगता है, कुछ खाने का मन नहीं करता, कुछ पीने का मन नहीं करता। तो बच्चों में भी ऐसा ही सेम होता है। तो अगर बच्चा बहुत ज़्यादा रो रहा है तो आप ज़्यादा घबराएं मत, थोड़ा सा पेशेंस रखें और थोड़ा सा बच्चों को ट्रीटमेंट दें ताकि वो ठीक हो पाए, थोड़ा सा उनको टाइम दें और इसमें घबराने वाली कोई भी बात नहीं है। अगर आपके बेबी के कफ में ग्रीन कलर का म्यूकस आता है तो फॉर श्योर आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। या अगर आपके बेबी का कोल्ड एंड कफ बहुत दिन से परसिस्टेंट है और वो ठीक नहीं हो रहा है तो भी आप एक बार डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। ये थे कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स जिनको मैं फॉलो करती हूँ और मुझे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। इन्हीं के वजह से मुझे बहुत ज़्यादा दवाइयों की तरफ अट्रैक्ट होने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो आप भी इनको ज़रूर फॉलो कीजिए और हमें ज़रूर कमेंट करके बताइए कि आपको ये हेल्प किया या नहीं। आपका एनकरेजमेंट हमें बहुत ही ज़्यादा पावर देता है और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ लाने के लिए। तो प्लीज़ हमें इनकरेज करते रहिए। और अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो या थोड़ा सा भी आपका हेल्प करे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलता रहे। टिल देन, हैप्पी पेरेंटिंग, हैप्पी मदरहुड, बाय बाय।